खूब मासूम थे, पाक थे, नूर थे, अपने अपने फरीज़े पे मामूर थे। तब खुदा ने बना डाला इंसान को, अपने नायब भी फरमाया इंसान को। हुक्म रब्बी हुआ मेरी ताअत करो, नफ्स है साथ लेकिन इबादत करो। एक फरिश्ते से फिर ये खुदा ने कहा, ये फरिश्ता है सब जान ले मौत का। जाके दुनिया से मुट्ठी में मट्टी भरो, और फिर इसको पानी में तुम गोंद दो। हाँ ये मट्टी थी अनवा